शेतकऱ्यासह पूरग्रस्तांना त्वरित आर्थिक मदत द्या सचिन कासलीवाल सन महाराष्ट्र न्यूज नांदेड मागील दोन दिवसामध्ये नांदेड शहरासह जिल्ह्यात अतिवृष्टीने अनेक घरांचे शेतीचे मोठ्या प्रमाणात नुकसान झाले आहे त्यांना राज्य सरकारच्या वतीने पंचनामे करून त्वरित आर्थिक मदत द्यावी अशी मागणी किसान जन आंदोलन संघटनेचे अध्यक्ष सचिन कासलेवाल यांनी जिल्हाधिकारी मनपा आयुक्त तसेच जिल्हा कृषी अधिकारी यांच्याकडे निवेदन देऊन केले आहे पाहूया सन महाराष्ट्र न्यूज स्पेशल रिपोर्ट नांदेड निवेदन एक तो नांदेड़ की जो हालत है स्वच्छता है नालियां नालियाँ नहीं है कचरे है साफ सफाई नहीं है आधा नांदेड़ पानी में डूबे वाला है गलियों में घरों में पानी घुसे वाला है नगर पालिका की बहुत ख़राब हालत नगर पालिका ने नादेड़ की करके रखी वाली है उसका निवेदन नगर पालिका को भी दी है अभी और कलेक्टर साहब को भी दिए और जो पेस्टिसाइड का एक्ट है जो कंपनी या डिस्ट्रीब्यूटर माल देने के पहले माल बेचने के पहले डिस्ट्रीब्यूटर ने प्रिंसिपल डीलर को देने के बाद ही माल बेचा जाता है ये कायदा है और डिस्ट्रीब्यूटर ही प्रिंसिपल नहीं देता उस पर गुने दाखिल होना उसके लाइसेंस कैंसल होना सबसे बड़ा पहला, पहला गुनागार डिस्ट्रीब्यूटर है दूसरी बात कायदा ये बोलता है कि प्रिंसिपल सर्टिफिकेट डाउनलोड किया जाए गवर्नमेंट के वेबसाइट पर लाइसेंस लेने के बाद में डाउनलोड करने के बाद कंपनी ने ऑटोमेटिकली वो प्रिंसिपल एक्सेप्ट करना और से बेचने की परमिशन देना लेकिन दो दो साल हो जाते डाउनलोड होके मेरे महीने भी डाउनलोड करे वाला है आप लोगों को बताता हूँ कंपनी देती नहीं है कंपनी भी बहुत बड़ी दोषी है कंपनी के भी लाइसेंस कैंसल होना चाहिए सबसे बड़े देश के द्रोही देश द्रोही है क्योंकि यही प्रिंसिपल नहीं देते और यही बोलते हैं कि ये ये बेकानूनी माल बेच रहे तुम देंगे नहीं तो क्या फिर छेतकियों को क्या कौन माल देंगा? क्या देंगे क्या कंपनी डायरेक्ट देंगे क्या तेईस तारीख को किसान जन आंदोलन का भव्य आंदोलन है शेतकड़ी मोर्चा है शेतक्री के हित में शेतकड़ी के मुद्दे पे पूरे भारत भर में नांदेड़ से चालू होगा पूरे भारत भर में ये चलेगा और ऐसी व्यवस्था और ऐसी सिस्टम को चेंज करेंगे कि देश भी देखेगा, दुनिया देखेंगी अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे और लड़ेंगे मरते दम तक और जीतेंगे जय हिंद जय महाराष्ट्र जय भारत